إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو اور معزز خواتین یہ سفر کا مہینہ ہے اسلامی تاریخ اور ہجری کیلنڈر کے لحاظ سے یہ اسلامی کیلنڈر کا دوسرا مہینہ سفر کا مہینہ اس مہینے کے تعلق سے جو یہ بات بہت مشہور ہے کہ اس میں بڑی نحوست ہوتی ہے اس کے بارے میں آپ بات سنتے رہتے ہیں بہت مرتبہ باتیں آپ کے سامنے آئی ہیں اور یہ بات بھی آئی ہے اور آپ میں سے ہر ایک کو پتہ بھی ہے اس کا کہ اسلام میں ایسی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ کسی چیز کے بارے میں بھی ہم نحوست یا بیر برکتی کا عقیدہ رکھیں یہ اسلام میں نہیں ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی سختی کے ساتھ اس سے منع فرمایا اس لیے آج کے خطبے میں اس کے بارے میں کوئی بات نہیں ہوگی لیکن اسی سے جڑی ہوئی ایک حدیث ہے اور وہ حدیث یہ ہے بعض روایتوں میں یہ بیان ہے کہ تین چیزوں کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس میں شوم پایا جاتا ہے وہ تین چیزیں عورت کے تعلق سے آپ نے بات کہی آپ نے گھر کے تعلق سے بات کہی آپ نے سواری کے تعلق سے بات کہی اور اس کی شرح کرتے ہوئے اہل علم نے لکھا ہے اسی کو آج کے خطبے میں یاد دلانا ہے کہ کسی بھی عورت کے تعلق سے جو یہ بات کہی گئی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عورت کے اندر کوئی نحوست پائی جاتی ہے بے برکتی پائی جاتی ہے یا اسلام یہ کہتا ہے کہ عورتیں منحوس ہیں ایسا کچھ نہیں ہے اسلامی شریعت میں اس طرح کے عقیدے کی کوئی گنجائش نہیں ہے اسی طریقے سے سواری کے بارے میں بھی اور گھر کے بارے میں بھی بس بات اتنی ہے اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ عورتوں کے تعلق سے جو یہ بات کہی گئی ہے وہ یہ ہے کہ بعض عورتیں بعض خواتین زبان کی بڑی تیز ہوتی ہیں اور اس کی وجہ سے گھر کے ماحول میں بڑا تناؤ ہوتا ہے اور جب گھر کے ماحول میں تناؤ ہوتا ہے کھچاؤ ہوتا ہے تو گھر سے برکت اٹھ جاتی ہے جہاں اختلافات جنم لیتے ہیں جہاں پر لوگ اکٹھا نہیں رہتے جہاں اتحاد نہیں ہوتا تو وہاں سے برکتیں بھی میرے بھائیوں اٹھ جاتی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اجتماعیت کی بڑی دعوت دیتے تھے اکٹھا رہنے اور اکٹھا کھانے کی اب دعوت دیتے تھے کہ جب اکٹھا بیٹھ کر کے کھاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی برکتیں نازل ہوتی ہیں تو اس کا جو ہے عورتوں کے تعلق سے یہ بات کہی گئی گھر کے تعلق سے جو بات یہ کہی گئی ہے وہ یہ ہے کہ گھر
बहुत छोटा हो, जिसमें रहने के वक्त में तंगी महसूस होती है, उसकी वजह से परेशानी होती है, बस यही बात, इतनी सी चीज़ जो कि घर के ताल्लुक से या घर का पड़ोसी अच्छा ना हो तो परेशानियां होती हैं। और इसीलिए शोम की बात कही गई, सवारी के ताल्लुक से इसलिए ये बात कही गई कि सवारी कभी कभी इंसान को बहुत तंग कर देती है, बहुत परेशान कर देती है। उस जमाने में जानवरों की सवारियां थी, तो जानवरों की सवारियों में भी ऐसा होता था कि कभी कभी कोई सवारी अड़ जाए तो चलने का नाम नहीं लेती थी, आदमी को बहुत परेशानी होती थी। आज भी जो सवारियां हैं, जब बार बार खराब हो, बंद हो जाए तो सवार को बड़ी तकलीफ होती है। ये उसका जो है शोम है, उसके बारे में हदीस में ये बात कही गई। मैंने उस हदीस के ताल्लुक से ये थोड़ी सी बात आपके सामने जिक्र की है, और इस महीने से इसका ताल्लुक जोड़ने के लिए, वरना आज के इस खुतबे में आपके सामने जो बात जिक्र करनी है वो बात हमारे एक भाई ने बहुत इसरार किया है कि आज के खुतबे में मैं ये बातें जिक्र करूं और जो है ये बातें बयान करूं। आज जो घरों का माहौल है शादी के बाद, जो घर का माहौल बनता जाता है, और ख्वातीन की तरफ से जो बहुत शिकायतें होती हैं शौहरों की नाफरमानी को लेकर के, या ज़बान के तेज़ होने की वजह से ज़बान का गलत इस्तेमाल, बहुत ज़्यादा चीखना चिल्लाना, इस तरह की जो चीज़ें हो जा रही हैं, तो ये आज का जो माहौल है इसके ताल्लुक से चंद बातें आपके सामने जिक्र करूं। इसीलिए मैंने इस हदीस से उसका ताल्लुक जोड़ा है। तो हदीस की शरह में बाज़ अहले इल्म ने यह बात लिखी है, बाज़ अहले इल्म ने यह बात लिखी है कि औरतों का शुम क्या होता है, उनकी नहुसत क्या चीज है। ये असल में उनकी जबान का तेज होना, और उसकी वजह से शौहर की जब इताअत नहीं करती हैं, फरमाबरदारी नहीं करती हैं, बात नहीं सुनती हैं, घर का माहौल कशीदा होता है। जब घर का माहौल खराब होता है तो घर से बरकत जो है उड़ जाती है। ये चीज़ जो पाई जाती है हदीस की शरह में, यही असल औरत के ताल्लुक से बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही है। आज उसी को यही टॉपिक है मेरे भाइयों हमारा, एक खातून को कैसे रहना चाहिए घर में, और इस्लाम की क्या हिदायत है। मैं ये भी नहीं कह रहा हूं आपसे कि आज मेरे खुतबे का मौजू, खुतबे का जो है टॉपिक शौहर के हुकूक बीवी पर क्या हैं, बीवी के हुकूक शौहर पर क्या हैं, वरना इस तरह के सवालात भी उठते रहते हैं कि कभी हम एक बात कहते हैं तो ये सवाल होता है क्या सिर्फ औरतों के लिए ही हिदायत है, सिर्फ औरतों ही के लिए नसीहतें हैं, मर्दों के लिए नहीं। तो ऐसा कुछ मामला नहीं है, मर्दों के लिए भी हैं, औरतों के लिए भी हैं, औरतों के हुकूक हैं, मर्दों के हुकूक हैं, लेकिन आज सिर्फ एक सिफत की बात होनी है, वो क्या है कि कभी जबान जो कैंची की तरह चलती है, और जिसकी वजह से घर के माहौल में कशीदगी होती है, सिर्फ उसके बारे में बात करनी है। अगर ये चीज शौहर के अंदर पाई जाए तो भी गलत है, बीवी के अंदर पाई जाए तो भी गलत है, या ये कि अगर ये चीज घर के किसी और फर्द में, यानी जैसे हमारे यहां इस मुल्क में ज्यादा मशहूर सास का मामला होता है, तो कहीं अगर सास के अंदर ऐसी कोई चीज है, किसी के अंदर भी हो, असल मसला अगर जबान का है तो इसे कंट्रोल में करना है, उसे सीखना है। और इसी के बारे में आज खुतबे में इंशाल्लाह बात आपके सामने रखी जाएगी। घर के माहौल को बनाने और बिगाड़ने में बहुत बड़ा हाथ एक खातून का होता है, क्योंकि घर की जो खातून है असल में घर की मलिका वही होती है। इस्लाम इन्हें घर की मलिका करार देता है, घर की असल जिम्मेदार यही खवातीन होती है। मर्दों का काम तो ये होता है कि वो घर से बाहर रहते हैं, और उनकी जिम्मेदारी होती है कि वो घर वालों के लिए कमाएं, उनके खर्चे के लिए वो जतन करें, पैसे जो है इकट्ठा करें, उसके लिए उन्हें बहुत भाग दौड़ करनी होती है, बाहर जाना होता है। तो जहां एक मर्द
बाहर घर से बाहर की जिम्मेदारियां उठाता है तो घर के अंदर की जिम्मेदारी उठाना एक खातून का काम होता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि अला कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रैयती, कि याद रखो खबरदार तुम में का हर आदमी जिम्मेदार है और हर एक से उसकी जिम्मेदारी के बारे में सवाल होगा। कोई ऐसा नहीं है कि जिसकी जिम्मेदारी ना हो। औरत के बारे में आपने कहा उस हदीस में, हदीस लंबी है, पूरी हदीस बयान करेंगे शरह करेंगे तो बात लंबी हो जाएगी, तो सिर्फ औरत के बारे में आपने उस हदीस में यह कहा कि वल मरअतु राइयतुन फी बैति बालिहा व मसूलतुन, कि औरत अपने शौहर के घर की जिम्मेदार होती है। असल में घर की जिम्मेदारी ये औरत की होती है। औरत ही चाहे तो घर को ऐसा बना दे कि जिसे हम उर्दू वाले कहते हैं कि घर जो है जन्नत निशां बन गया है, घर जन्नत जैसा है। औरत चाहे तो घर को जहन्नम बना दे। ये जन्नत और जहन्नम की जो बात कही जाती है सिर्फ समझने के लिए कही जाती है मुहावरे के तौर पर, वरना जन्नत और जहन्नम का इस दुनिया से कोई मुकाबला नहीं, और मुकाबला करना जायज भी नहीं है, सही भी नहीं है। लेकिन घर जो है बड़ा पुरसुकून होगा अगर एक खातून, घर की खातून अपने घर को संवारती है और अपनी जिम्मेदारियों को पूरी करती है। सबसे बड़ी परेशानी इस सिलसिले की होती है औरत की जबान, सबसे बड़ा मसला। आज की बड़ी शिकायत यही है कि औरत चीखती है, चिल्लाती है, बार बार जो है उसका ये चीखना ये चिल्लाना कभी शौहर पर होता है तो कभी शौहर के घर वालों पर, और दोनों गलत है। अगर शौहर के ऊपर चीखती चिल्लाती है तो यह भी गलत है, शौहर के घर वालों पर चीखती चिल्लाती है तो यह भी गलत है। ये चीखना ये चिल्लाना ये तो किसी के लिए भी सही नहीं है, और एक खातून के लिए, घर की खातून के लिए जिसे घर की जिम्मेदारी दी गई है, जिसकी जिम्मेदारी थी घर को संभालना, अगर कोई दूसरा चीखता चिल्लाता है तो ये तो उसकी जिम्मेदारी थी कि नहीं। आप जरा कंट्रोल करो अपने आप को, कंट्रोल योर सेल्फ कमा कहते जैसे कि आजकल कहते रहते हैं, ये तो उसकी जिम्मेदारी थी। लेकिन असल जिम्मेदारी ही जब चीखना चिल्लाना शुरू कर दे तो फिर समझाएगा कौन और बात को बनाएगा कौन, घर के माहौल को संवारेगा कौन, ये सवाल आ जाता है। तो पहली बात मेरे भाइयों जो मैं कहना चाह रहा हूं, वो औरत को चाहिए कि अपनी जबान को हमेशा कंट्रोल में रखे। खवातीन के ताल्लुक से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहन्नम में ज्यादा जाने की जो बात कही है उसमें से एक वजह उनकी जबान भी है। यही जबान जिससे नाशुक्री होती है, और यही जबान है जिससे औरत बेजा तौर पर अपने शौहर या उसके घर वालों पर चिल्लाती है, कभी पड़ोसियों पर चिल्लाती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ऐसी खातून के बारे में कि वो जहन्नम में जाए। मैं आपको हदीस थोड़ी सी याद दिला दूं। एक मर्तबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दो औरतों का जिक्र किया गया। एक औरत जिसका मामला ये जिक्र किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जिक्र किया गया कि ये औरत नमाज पढ़ती है, फर्ज नमाजें पढ़ती है, सुन्नतें पढ़ लेती है, फर्ज रोजे भी रख लेती है, लेकिन बहुत ज्यादा जो है नफिल नमाजें, बड़ी कसरत से नमाजें पढ़ना, वैसा कुछ बहुत ज्यादा एहतमाम नहीं करती, बहुत ज्यादा रोजों का भी नहीं, फर्ज रोजे रख लिए काफी है। लेकिन औरत की खूबी ये बताई गई कि ये औरत
अपने पड़ोसियों के साथ। जब पड़ोसी की बात है तो घर वालों की बात बदर्जे औला होती है मेरे भाई, बड़ा अच्छा सलूक करती है। उसके सारे जो है पड़ोस के लोग बड़े खुश हैं उससे, औरत बड़ी अच्छी है, अखलाक बड़े अच्छे हैं, अपनी जबान के तीर से लोगों को जख्मी नहीं करती है। जब उसकी ये खूबी बयान की गई तो आपने कहा यह औरत जन्नत में जाएगी, यह औरत जन्नत में जाएगी। हां, फर्ज नमाज रोजे का एहतमाम है लेकिन बहुत ज्यादा नहीं, नफिल नमाज रोजों का वैसा एहतमाम नहीं, लेकिन फिर भी आपने कहा कि यह औरत जन्नत में जाएगी। जब एक दूसरी खातून के बारे में आपके सामने जिक्र किया गया, कहा कि यह औरत नमाज रोजों की बहुत पाबंद है, बड़ी कसरत से नमाजें पढ़ती है, रोजे रखती है, दीन के कामों में बहुत बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेती है, बड़ी नेक, बड़ी पारसा, बड़ी जो है मुत्तकी खातून, जिसे आजकल हम अपनी जबान में कहते रहते हैं, ऐसा किसी को देखते हैं तो कहते हैं बड़ा मुत्तकी है, बड़ा परहेजगार है, बड़ा पारसा है, बड़ा एहतमाम करती है ये औरत। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जो है सहाबी ने यह भी कहा, लेकिन उसके पड़ोसी उससे खुश नहीं है, जबान की जरा तेज है। उर्दू में मुहावरे में कहा जाता है इसको कि जबान की जरा तेज है, जबान की तेज है, जबान बहुत तेज चलती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वह जहन्नुम में जाएगी। असल ये बात मैं कहना चाह रहा हूं मेरे भाई, ये चीज किसी के अंदर भी हो एक अलग बात है, लेकिन एक खातून के अंदर, घर की खातून जो घर को बनाती है संवारती है, अगर उस खातून के अंदर ये चीज हो जाए कि अपनी जबान पर कंट्रोल नहीं रखती, कुछ भी बोल जाए, शौहर के ऊपर ही चिल्लाना शुरू कर दे। बड़ी शिकायतें करते हैं लोग आजकल कि जो है औरतें अपने शौहरों पर बड़ा चिल्लाती है, ये शिकायतें आती रहती है, ये क्यों ऐसा है, ये जबान पर कंट्रोल नहीं है। सब्र करना, पिछले खुतबे में मैंने आपको बताया था सब्र जो एक वो सब्र की सिफत आनी है, सब्र से इंसान अपने आप पर कंट्रोल करता है, लेकिन नहीं, वो कंट्रोल नहीं रहता है। शौहर के सामने शौहर का कितना बड़ा हक होता है, मैं यहां अभी खुतबे में हुकूक नहीं बयान कर रहा हूं, मैंने शुरू में आपसे कहा, लेकिन ये तो हर एक को पता है ना कि शौहर को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, दीन इस्लाम ने कितनी अहमियत दी है उसके हुकूक के ताल्लुक से। और एक औरत के लिए ये बात कही है कि औरत के लिए जन्नत में दाखिले की एक बड़ी अहम कड़ी, बड़ा अहम सबब उसका शौहर भी है, उसका शौहर। एक मर्तबा एक खातून से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसीहत करते हुए कहा, यह भी थोड़ी लंबी हदीस है लेकिन उस हदीस के आखिर में यह बात है कि आप उस खातून से ये कहते हैं कि अपने शौहर की इताअत करो, उसकी बात सुनो, ये तुम्हारा शौहर तुम्हारी जन्नत है या तुम्हारी जहन्नम है। मतलब कहने का ये है कि यही शौहर तुम्हारे लिए जन्नत में भी दाखिल होने का सबब बन सकता है और यही शौहर तुम्हारे लिए जहन्नम में जाने का भी सबब। एक औरत जब अपने शौहर की इताअत करती है, फरमा बरदारी करती है, बात सुनती है और उसके कहने के मुताबिक चलती है, तो ऐसी औरत जो है क्या है, उसका शौहर, ये शौहर की इताअत उसके लिए जन्नत का सामान है, समझो जन्नत के लिए उसका ये रास्ता है। लेकिन जब कोई औरत अपने शौहर की नाफरमान होती है तो यहीं से जहन्नम का रास्ता हमवार होता है। आपने कहा कि ये तुम्हारा शौहर तुम्हारी जन्नत है या तुम्हारे लिए जहन्नम है, ये उस हदीस का मतलब है।
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं एक खातून उनके ताल्लुक से कि इन्नल मरअत इदा सल्लत खमसहा वसामत शहरहा वहफिदत फरजहा बगरवायतों में व अहसनत फरजहा वाताअत बअलहा दखलत मिन अय्ये अबवाबिल जन्नत शाअत। एक खातून जब पांच वक्त की नमाज की पाबंदी करती है, यह है सल्लत खमसहा, फर्ज नमाजों की पाबंदी करती है, रमजान के महीने का रोजा रख लेती है, अपनी शर्मगाह की हिफाजत करती है और अपने शौहर की इताअत करती है, तो आपने कहा कि जन्नत के जिस दरवाजे से भी उसे दाखिल होना हो दाखिल हो जाए। यानी ये शौहर की इताअत उसके लिए जन्नत में दाखिले का मेरे भाइयों दरवाजा है ये। और यही नाफरमानी उसको जहन्नम की तरफ ले जा सकती है। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस हैं और भी बहुत सारी अहादीस हैं। यहां बस इतना है याद दिलाना अपनी बहनों को, अपनी बेटियों को, जहां तक ये बात पहुंच रही है वो सुन रहे हैं, सिर्फ इतना याद दिलाना है कि अपने शौहर की अजमत को और उसके मर्तबे को पहचान। शौहर की भी जिम्मेदारी होती है कि अपनी बीवी के हकों को पहचाने, उसकी भी जिम्मेदारी है, लेकिन इताअत की जिम्मेदारी बीवी की होती है, फरमा बरदारी की जिम्मेदारी बीवी की होती है, बीवी की ज्यादा जिम्मेदारी होती है कि अपने शौहर का एहतराम करे। शौहर के ऊपर चीखना चिल्लाना ये इस बात की दलील है कि उसे अपने शौहर का एहतराम नहीं है। अगर शौहर का एहतराम रहेगा तो जिसका आदमी एहतराम करता है कभी उसके सामने चीखता चिल्लाता नहीं है। किसी नौकर से गलती हो गई, किसी आदमी ने उसको सख्ती के साथ डांटा या कोई उसके ऊपर चिल्लाया, मेरे भाइयों ये बात दूसरी होती है, ये मसला दूसरा है, यहां उतना बड़ा मसला नहीं होता है। लेकिन अगर कोई शख्स किसी ऐसे शख्स पर चिल्लाए जिसकी इताअत करनी है उसे, जिसकी बात सुननी है, तो वहां मसला होता है। बाप बेटे पर कोई सख्ती करे, उसकी तरबियत के लिए कभी जरा तेज आवाज में बात कर ले, कोई उतना बड़ा मसला नहीं है, लेकिन बेटा बाप पर चिल्लाए, ये बड़ा मसला, क्योंकि बेटे की जिम्मेदारी होती है बाप की इताअत करना, औलाद की जिम्मेदारी होती है अपने वालिदैन की इताअत करना, उनकी फरमाबरदारी करना, उसकी बात सुनना। वो बड़े हैं और उनके उस बड़े होने का एहतराम करना होता है। बड़ों पर एहतराम कर, बड़ों का एहतराम होता है और छोटों पर शफ़क़त होती है। उनकी जिम्मेदारी है कि छोटों को प्यार दे, शफकत दे, रहम का बर्ताव करें, वो उनकी जिम्मेदारियां हैं, लेकिन पहले छोटों को ये समझाना है कि बड़ों का एहतराम करना है। तो बीवी की जिम्मेदारी होती है कि अपने शौहर का एहतराम करे, उसकी इताअत करे, उसकी बात सुने। जो बात शरीयत के दायरे में है, जो बात शौहर कह रहा है, ये क्या है? शरीयत का हुक्म है, कोई दूसरा भी हुक्म नहीं है, शरीयत के दायरे में है, कोई अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी नहीं है, तो बात सुननी है, उसे सुनने की आदत डालना ये बहुत जरूरी है। परेशानी मेरे भाइयों असल ये है कि आज बचपन से जब तरबियत होती है तो तरबियत में इसका लिहाज नहीं होता। आज बच्चे घरों में अपने वालिदैन पर चीखते चिल्लाते, जब उसके उनके अंदर यह सिफत हो जाए कि वो अपने बड़ों पर चिल्लाते हैं घरों के अंदर, तो जाहिर सी बात है कि जो लड़की अपनी मां पर चिल्लाती रही हो, अपने बाप पर चिल्लाती रही हो, तो अपने शौहर पर भी चिल्लाएगी। तो
तो यहाँ तरबियत के इस पहलू को भी ज़हन में रखना है मेरे भाई, इसको समझना है कि किसी के ऊपर चीखना चिल्लाना ये हमारा इस्लाम हमें नहीं सिखाता है। कभी तकलीफ भी पहुंची हो कोई भी, थोड़ी देर के लिए हम ये मान के चल रहे हैं कि शौहर का रवैया गलत था, ठीक है शौहर का रवैया गलत था, तो यहां हल उसका ये है कि बैठ करके उस शौहर को समझाया जाए, जो समझा सकता है वो समझाए, बीवी नहीं कर सकती तो जो समझा सकता है उसके सामने बात रखी जाए ताकि वो उसको समझाए, लेकिन चीखना चिल्लाना ये गलत है। जहां इससे खुद औरत अपनी जो है आखिरत को खराब करती है, कोई भी खातून जब अपने शौहर पर चीखती चिल्लाती है या शौहर के घर वालों पर चीखती चिल्लाती है, जो शौहर के माँ बाप हैं उनका एहतराम है, जब तक उनका एहतराम न करे तब तक शौहर का भी एहतराम नहीं, सिर्फ शौहर का एहतराम काफी नहीं होता है, शौहर के एहतराम से ये बात भी जुड़ी हुई है कि शौहर के घर वालों का एहतराम भी है। लेकिन अगर औरत चिल्लाती है चीखती है उनके ऊपर तो इसका मतलब ये है कि उसको शौहर के हक का पास नहीं रहा, लिहाज नहीं रहा, उसे उसका ख्याल करना है। कोई भी तकलीफ पहुंची है, परेशानी है, होता है इंसान है, सबसे गलतियां होती हैं, हो सकता है शौहर से गलती हुई हो सकता है शौहर के घर वालों से गलती हुई हो, तो उसको बैठ करके हल कर ले, उसे हल कर लेना चाहिए, लेकिन उसकी वजह से चीखने चिल्लाने की इजाजत नहीं है। यहां तीन बातें आपके सामने जिक्र कर दूं इसको लेकर के। पहली बात यह कि जब औरत चीखती चिल्लाती है घर के अंदर तो सबसे बुरा असर इसका खुद उसकी अपनी औलाद पे होता है। अगर बच्चे हैं, बच्चे नहीं हैं अभी तो बात दूसरी, लेकिन अगर औलाद है तो याद रखिए सबसे पहला असर खुद उसके अपनी औलाद पे होता है। उसके अपने बच्चे बिगड़ेंगे। आज वो दूसरों के सामने चीख रही है, कल उसके बच्चे उसके ऊपर चीखेंगे, क्योंकि बच्चों ने अपनी मां से यही सीखा है। बच्चों को ये कहने की जरूरत नहीं होती है कि आप जैसा मैं कह रहा हूं जैसा मैं कर रही हूं आप भी करो, नहीं, वो खुद करते हैं, वो सीखते हैं बड़ों से ये सारी चीजें। तो पहला नुकसान खुद अपने घर में ये होता है मेरे भाइयों की, हमारे अपने बच्चों के अखलाक इसकी वजह से बिगड़ते हैं, उनकी तरबियत में फर्क होता है। दूसरी जो परेशानी है वो ये है कि जब चीखना चिल्लाना घर में शुरू होता है तो ऐसा नहीं होता कि ये दीवारें जो बनी हैं घर की, ये दीवारें साउंड प्रूफ नहीं होती हैं, ये दीवारें ऐसी नहीं होती हैं कि आवाज घर के बाहर नहीं जाएगी, आप उस पर पाबंदी नहीं लगा सकते कि आवाज घर से बाहर ना जाए, नहीं, वो पहुंच जाएगी, जब भी चीखेंगे ये आवाज पहुंचेगी। दूसरा बड़ा नुकसान यही है कि घर की बात घर के बाहर पहुंचती है, लोगों की निगाह में हमारा अपना वकार घटता है, हमारी इज्जत पे फर्क आता है, हमारे इस घर के बारे में लोगों का ये ख्याल होने लगता है कि ये लोग अच्छे नहीं हैं। ये बातें जब घर के बाहर होती है समझना होता है। एक भाई ने मुझसे जिक्र किया कि उनकी मां सिर्फ और सिर्फ इसलिए इस्लाम में नहीं आना चाहती, हालांकि उनको कुछ भी ये नहीं है इसमें इस्लाम कबूल करने के तब, लेकिन सिर्फ इसलिए नहीं आना चाहती है कि हम जहां रहते थे हमारे पड़ोस में कुछ मुस्लिम जो है घर थे, वहां की मुस्लिम औरतों को उन्होंने देखा है कि रोज उनके घरों से चीखम
जो है चिल्ला और जो है रोज जो है चीखने चिल्लाने की आवाजें आती थी, इसीलिए उनको पसंद नहीं। इससे दूसरे लोग मुतासिर होते, हमारा अपना इस्लाम जो है बदनाम होता है, हमारा दीन बदनाम होता है। ये दूसरा बड़ा नुकसान है जो इसकी वजह से होता है। तीसरी बात जो हमने अभी खुतबे के शुरू में बयान की कि इसकी वजह से एक औरत कल की जो उसकी आखिरत है उसकी आखिरत खराब हो जाती है। क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला ऐसी खातून को बड़ी सख्त सजा देगा, क्योंकि अल्लाह ताला का ये फरमान है और उसकी ये हिदायत है कि घर के माहौल को बना के रखो, संवार के रखो, सजा के रखो, घर में बरकत रहेगी। और हमारा अपना माहौल ये है कि हम घर में इतना चीखते चिल्लाते हैं कि उसकी वजह से घर की बरकत खत्म हो जाती है। ये चीज़ जहन्नम की तरफ औरत को लेकर के जाती है, ये बहुत बड़ा नुकसान है उसके लिए। इसीलिए मैं फिर अपनी बहनों से, अपनी बेटियों से ये बात कहता हूँ कि सबसे बड़ी जिम्मेदारी इसकी घर की खातून की होती है, सबसे बड़ी जिम्मेदारी, क्योंकि घर की असल जिम्मेदार वही है, घर की मलिका वही है। घर को बना करके रखना, संवार करके रखना उसी की जिम्मेदारी है। शौहर की भी जिम्मेदारियां हैं, हम उसका इनकार नहीं कर रहे हैं, उसके बारे में हम ये नहीं कह रहे कि नहीं शौहर की कोई जिम्मेदारी नहीं, शौहर की भी जिम्मेदारियां, लेकिन घर को संवारने की जिम्मेदारी औरत की है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं औरत के ताल्लुक से कि एक औरत की जिम्मेदारी ये कि जब उसका शौहर उसकी तरफ देखे तो खुश हो जाए। हदीस में अल्फाज तसुर्रहु इदा नज़र इलैहा कि ये औरत अपने शौहर के दिल में खुशी दाखिल कर दे जब शौहर उसकी तरफ देखे। शौहर उसकी तरफ देखे तो बाग बाग हो जाए, खुश हो जाए कि ये मेरी बीवी है। कैसी अजीब सी बात लगती है मेरे भाइयों जब कोई शौहर आकर के हमारे पास ये कहता है कि बीवी की सूरत देखने को दिल नहीं चाहता। ये कितनी बड़ी बात है कि बीवी की सूरत देखने को दिल नहीं चाहता। और हदीस ये कहती है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कहते हैं कि एक औरत वो खातून घर की मलिका वो है कि जब शौहर देखे तो खुश हो जाए। शौहर का बार बार देखने को दिल चाहे, ये होना चाहिए औरत का। और कहा आपने कि जब शौहर बाहर जाए तो घर की, शौहर के बच्चों की, शौहर के माल की, हर चीज की हिफाजत करे, यही घर की जिम्मेदारी होती, यही उसकी जिम्मेदारी होती है मेरे भाई। वो घर की जिम्मेदार है, घर की कोई खादिमा लौंडी नहीं है। बाज़ औरतों की तरफ से इस तरह की बातें सुनने को मिली, उसकी तरफ भी इशारा कर दूं। उनका कहना होता है क्या हमको सिर्फ लौंडी बना करके रखा है, हमें खादिमा समझ लिया है, हम तो बीवी हैं, हम कोई लौंडी या खादिमा नहीं है। एक औरत जब ये समझती है कि उसे घर में खादिमा या लौंडी बनाया गया, जो औरत अपने शौहर को अपने पांव की जूती समझे तो वो घर की लौंडी ही होती है मेरे भाइयों। लेकिन जो औरत अपने शौहर को अपने सर का ताज समझती है तो वो घर की मलिका होती है, वही घर की मलिका होती है, वो खुद मलिका होती है, क्योंकि शौहर तो उससे पहले है। शौहर का मकाम जितना ऊंचा होगा और जितना वो अपने शौहर को एहतराम से देखेगी, उसके मकाम को समझेगी, उतना ही इसका मकाम भी ऊंचा होता जाएगा।
जितना शौहर ऊंचा होगा ये उसकी बीवी है ये भी उतनी ही ऊंची होगी। तो अपने शौहर को हमेशा इस निगाह से देखना है। कभी घर के कामों को लेकर के ये सवालात उठते रहते हैं, ये चीखम चिल्ला जो चलता है घर में वो घर के कामों को लेकर के होता है। एक शौहर को अल्लाह ताला ने बड़ी वसअत दी है, बहुत माल से नवाजा है, उसने घर में नौकर चाकर रखे हुए हैं और वो नौकर चाकर घर में काम करते हैं, औरत को कुछ नहीं करना होता है। मेरे भाइयों ये बड़ी अच्छी बात है। जिस शौहर को अल्लाह ने नवाजा है वो अपनी बीवी को बहुत जो है चाव से जो है रखता है, कोई काम नहीं करने देता, आप सिर्फ बैठो घर सिर्फ निगरानी करो, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। अच्छी बात है, शौहर के पास है उसने वैसा रखा है। लेकिन अगर औरत शौहर की माली हैसियत ऐसी नहीं है और घर के कामों के लिए वो किसी अलग से नौकर या खादिमा या किसी का इंतजाम नहीं कर सकता, तो अब औरत शौहर और बीवी दोनों मेरे भाइयों घर की जिम्मेदारी दोनों की होती है। अगर शौहर बाहर कमाता है तो घर के कामों को अपने हाथ से कर लेना इसमें औरत की कसरे शान नहीं है, इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि औरत की शान के ये खिलाफ है। मेरे भाई दुनिया की ख्वातीन जो भी हैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी से बढ़ करके किसी को क्या मकाम मिल सकता है। लेकिन आपकी अपनी बेटी घर का काम खुद करती थी, हाथों में छाले पड़ गए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर के दरख्वास्त किया अपने बाप से कि जो है खादिम है कुछ, आप हमें भी एक इनायत कर दीजिए, घर के काम कुछ कर लेंगे जो है। आपने नहीं दिया बल्कि ये कहा कि बहुत थक जाती हो बेटी दिन भर काम करके, तो जब सोने के लिए आती हो तो 33 मरतबा, एक रिवायत में 34 ये अल्लाहु अकबर पढ़ लिया करो और 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 33 मरतबा सुभान अल्लाह पढ़ लिया करो, सारी थकावट खत्म हो जाए। लेकिन आपने खादिम नहीं दिया उनको, आपकी बीवियां घरों के काम खुद कर लेती थी, इसमें कोई शान छोटी नहीं होती है किसी की। अपना काम अपने घर का काम शौहर भी अगर बीवी का हाथ बटाता है किसी की शान छोटी नहीं होती इससे। इसकी वजह से ही चीखना चिल्लाना अगर है तो मेरे भाइयों ये हमेशा याद रखें, अपना काम आदमी खुद करता है तो इसमें खुद उसकी अपनी एक शान है, इससे किसी की शान में फर्क नहीं आता। खुशी खुशी ये काम करना चाहिए और जितना खुशी खुशी करेंगे उतना ही बेहतर है। बाल बात लंबी हो रही है मेरे भाइयों, तो आज का हमारा मेन जो टॉपिक था वो यही कि हमेशा कोशिश ये करें, हम अपनी बहनों से ये बात कह रहे हैं कि घर के माहौल को खुशगवार बनाए रखें, अपने शौहर की इताअत करें, शौहर के घर वालों का एहतराम करें और जितनी भी हो सके कोशिश करें कि कभी भी किसी के ऊपर चीख चिल्लाया किसी के ऊपर चिल्लाना जबान चलाना इससे परहेज करे, इससे घर के माहौल खराब होते हैं और इससे कुछ नहीं होता। इसीलिए ये दरख्वास्त करते हुए अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व ताला हम सब के घरों में बरकत भर दे, अल्लाह ताला हमारे घरों को हमारी इज्तिवाजी जिंदगी को खुशगवार बनाए, सआदत की जिंदगी हम सबको नसीब फरमाए। आमीन। अकूल कौली हाज़ा वास्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुमिनीन फास्तग़फिरूहु इन्नहु वल गफूर रहीम व रब्बुना।